अस्सलाम वालेकुम एंड हाय एवरीवन, अ वेरी वार्म वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश आबाद और सलामत रखे। आज मैं आपके लिए एक विंटर की ख़ास चीज़ लेके आई हूँ, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही न्यूट्रिशियस, हेल्दी और एक तरह की रेमेडी है ये। और ये है सूजी का सीरा। पता नहीं अब ये लफ्ज़ सीरा कहाँ से आया है, मैंने अपने बड़ों से यही लफ्ज़ सुना है इसी तरह से। शायद शीरा होगा ओरिजिनल वर्ड, लेकिन शीरा तो शुगर का होता है, इसको सीरा बोला जाता है हमारे घरों में। आप इसको क्या बोलते हैं मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो इसके लिए मैंने 1 कप सूजी का ले लिया है, कोई सा कप भी आप ले लें। और इसको मैं ड्राई रोस्ट करूँगी सूजी को, क्योंकि ये मैं आज इसलिए बना रही हूँ कि थोड़ा सा विंटर में आपको पता है कि कोल्ड और इन चीज़ों का असर रहता है, तो ठंडक से बचने के लिए और अगर किसी को थोड़ा बहुत कुछ ज़ुकाम वगैरह हो रहा हो तो उसके लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी है। इसके लिए सिर्फ मैंने ड्राई रोस्ट किया है सूजी को, अंदर थोड़ी सी छोटी इलायची के सीड्स डाल ली हैं और जो कि बिल्कुल ऑप्शनल हैं। और इसके बाद मैं इसमें बॉयल वाटर ऐड करूँगी और थोड़ी सी ब्राउन शुगर या पिसा हुआ गुड़ हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। ख़ास तौर पे ड्राई कफ़ का जिन लोगों को बहुत प्रॉब्लम रहता है वो इसमें गुड़ या शक्कर का इस्तेमाल करें। मैंने ब्राउन शुगर यूज़ की है और थोड़े से बादाम, उनको बारीक बिल्कुल काट लिया था। बादाम की हवाइयाँ वो आप चाहें तो इसमें पिस्ता भी ऐड कर सकते हैं। तो 1 कप सूजी को मैंने अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है, ड्राई रोस्टिंग। और जिन लोगों को ड्राई कफ रहती है वो इसमें 1 टेबल स्पून देसी घी का ऐड कर लें। और अगर किसी को बलगम वाली खांसी हो या रेशा हो तो फिर जो है वो देसी घी बिल्कुल एलिमिनेट कर दें, फिर सिर्फ ड्राई विदाउट ऑयल या विदाउट घी के इसी तरह ड्राई सूजी को रोस्ट करें। और आप इसको ट्राई करके देखिएगा, इतना अच्छा ये अंदर से इंसान को वार्म कर देती है, चेस्ट को और इन चीज़ों को, और गले के लिए भी बहुत सूदिंग है। तो जितनी मैंने सूजी डाली थी उतनी ही मैंने इसमें ब्राउन शुगर ऐड की है, हम वज़न। और 1 लीटर इसमें मैंने बॉयल वाटर जो है वो डाल दी है। पानी जो है वो मैंने केटल में पहले से बॉयल करके रखा हुआ था, तो बस ये डालते साथ ही बिल्कुल फ्यू मिनट्स के अंदर ये तैयार हो जाता है। बहुत ही क्विक और इफ़ेक्टिव रेमेडी है। इसे मैंने 7 to 10 मिनट्स तक पकने देना है। डिपेंड करता है कि चूल्हे की आंच कितनी तेज़ है, उस हिसाब से आप इसको थोड़ा सा मीडियम आंच के ऊपर अच्छे से इस तरह पकाएं। बेशक 10 मिनट्स तक पका लें कि इसमें जो सूजी का दाना है वो हल्की आंच पे खूब अच्छे से फूल जाए। और सूजी वरना नीचे बैठी रहेगी, क्योंकि हमने इसको हलवे की तरह नहीं पकाना, बल्कि बहुत ही पतला रखना है, वाटरी रनी कंसिस्टेंसी इसकी रखनी है। और मैंने इसका चूल्हा ऑफ भी कर दिया था। जब भी ये थोड़ा सा अपनी हीट से ही थोड़ा सा हल्का सा गाढ़ा हो जाएगा, और इवन कप में डाले हुए भी ये थोड़ा सा ज़रूर गाढ़ा होता है, इसलिए शुरू में बिल्कुल पतला रखिए इसको। तो फिर थोड़ी पीने के टाइम तक ये बहुत अच्छी इसकी कंसिस्टेंसी बन जाएगी। तो लीजिए, ये हमारा हो गया है सीरा तैयार, और अब हम इसे सब घर वाले बैठ के आराम से पियेंगे, एंजॉय करेंगे। अगर आप चाहें तो मॉर्निंग में इसे ब्रेकफास्ट स्टार्टर के तौर पे भी बना सकते हैं। तो मेरी आज की ये रेमेडी या रेसिपी आपको कैसी लगी? प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब, एंड थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट टाइम बहुत सारी नेक दुआओं और नेक तमन्नाओं के साथ। आप मुझे अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखिए, और इस रेसिपी को ट्राई करके मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। मुझे अब इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।